कुछ आवाज़ आ रही है, तो हम पहले ढूंढते हैं कौन सा जानवर है। नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका आज के हमारे इस नए व्लॉग में, जिसमें हम आज फिर से दोबारा जा रहे हैं मशरूम ढूंढने, चूँ ढूंढने। ये चूँ है ना? चूँ है। चलो हम इसकी पहचान ही बहुत है। इसकी पहचान ऐसे, इसको तोड़ेंगे ना ऐसे, हाँ तो ऐसे निकलेगा ये, बिल्कुल इसके रेसे रेसे निकलेंगे, रेसे रेसे। तो यार पहाड़ों का मौसम देखिए आप, कितना मस्त अभी हो रखा है। ठंडियाँ हो रही है, हवा चल रही है और हम चूँ ढूंढ रहे हैं। और आज मेरे साथ प्रशांत हैं और जदली तो अभी कहीं जा रखे हैं। अभी जदली जी हमारे वो प्याज टमाटर काट रहे हैं और हम मशरूम ढूंढने के लिए यहाँ जंगल में आए हुए हैं। कुछ आवाज़ आ रही है, तो हम पहले ढूंढते हैं कौन सा जानवर है। हिरन। सामने एक हिरन है यार, वो दौड़ गया। हिरन देखा, वहाँ से भागा उधर को। मैंने बोला कुछ है यहाँ। हाँ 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 हाँ। फिर यार यहाँ पहाड़ों में धूमाकोट में बहुत सारा कोहरा लगा हुआ है और वो सामने धूमाकोट है, ऊपर डिंडन आपको दिखाई देगा। और देखो आज हमें हिरन भी दिखाई दिया यहाँ पे। हिरन दिखाई दिया दौड़ के जाओ यार, बहुत टाइम बाद मैंने हिरन को देखा हुआ है। बोलते हैं गुइड़ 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 काखड़ लाल होता है, ये थोड़ा भूरा टाइप का होता है। हाँ यार, वैसे हमें यहाँ चूँ मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी ढलान है, काफ़ी बड़ी पहाड़ी है। और अगर बाप रे, अगर पाँव फिसल गया ना तो पहुँच जाएंगे हम 2 किलोमीटर नीचे नाला। यार वो रामनगर वाली रोड है और इतना सारा कोहरा और वहाँ का जो व्यू है बहुत मस्त लग रहा है। वो जड़ाव खान है सामने और थोड़ा सा आगे जाके NH है और उसके बाद अदाली खाल। नैनी डांडा वहाँ से इधर की तरफ रह गया, यहाँ सामने नैनी डांडा है। और यार चूँ एक कहावत है हमारे यहाँ की, चूँ उस टाइम पे होता है जब बारिश होती है और ऊपर बिजली, और जब बिजली गरजती है, कड़कती है, जो भी है, उस टाइम पे चूँ धरती से लेकर, मतलब धरती के अंदर से ऊपर को निकलते हैं। ऐसी कहावत है। इसमें इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसी ऐसी कहावत है, ऐसा बोला जाता है। और यार हमारी जो यहाँ के व्यूअर हैं उनमें से यार बताना कि यहाँ पे कौन कौन आता है चिनअप खींचने के लिए। ये रास्ता धूमाकोट जाता है, नीचे वाला कोटद्वार और उससे भी नीचे वाला टांडियों और वो तिमला खोली, ये 2-3 गांव, मतलब और भी बहुत सारे गांव हैं वहाँ पे। तो ये नीचे वाली रोड वहाँ के लिए जाती है। तो यार दोस्तों, हमने पूरा जंगल ये वाला यहाँ से लेकर यहाँ नीचे तक टांडी बैंड तक छान मारा, लेकिन हमें उसके बाद सिर्फ एक और मिला। इससे पहले भी हमें 2 मिले थे और आज भी हमें 2 मिले। तो इससे कुछ हो तो नहीं पाएगा, लेकिन फिर भी हम 3 आदमियों के लिए बहुत है। तो यार फिर मिलते हैं आपसे अगली व्लॉग में, अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, प्रणाम।